गाइस ये है हमारा ट्रू सब्सक्राइबर भाई। अंकल की वजह से हमारा सारा काम हो गया है। गुच्ची को बहुत बढ़िया अंकल जी। बंदूक का सामान 125 साल पुरानी दुकान है। 125 साल पुरानी। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। तो भाई आज है मंगलवार और सुबह की ड्यूटी को अपनी निभा के हम आ चुके हैं अपने लड़के को छोड़ के, और साथ ही साथ हम कुछ ला भी गए हैं अपने लिए। मतलब अपने लिए क्या, ये दीना मंगाई थी भाई सिमई। बिकॉज देखो मेरा क्या सीन रहता है ना, मुझे शाम के टाइम में अच्छे होता है दही और पराठे, मुझे ये सिमई में भी जस्ती नहीं है भाई। तो अपना खाना जो मतलब व्रत के बाद अपना खाना रहता है वो रहता है भाई दही और चीनी के पराठे। तो भाई हम तो भाई उसी में खुश हैं। कहे तो शायद दी के लिए होगा। चलो कोई ना भाई, अभी घर चलते हैं और कुछ नहीं भाई, करते हैं अपने दिन की शुरुआत। बाकी ऑल गुड टू गो। और ये जो आप रोड में देख रहे हैं ना, अभी ये डल रही है भाई नई वाली पाइपलाइन पानी की। थोड़ा सा लेट में आती है याद, बट कोई ना, वैसे भी नई पाइपलाइन है तो इट्स गुड, अच्छी बात है भाई। पानी की किल्लत कहीं नहीं होनी चाहिए, अगर हो रही है तो ठीक है। तो घर पहुँच गए, अब चलते हैं, बाकी बात करेंगे घर पहुँचने के बाद। ठीक है, लेट्स गो गाइज। तो वैसे घर आते भाई सिलसिला शुरू हो चुका है हमारे काम का, पता ही है आपको। वाह, इसका भाई अपना अलग सिस्टम है, ये ऐसे नहीं उठता है, पता ही है, जब तक स्टार्ट नहीं होगी ना गाड़ी। और हाँ भाई, आजकल ना यार हमारे वहाँ सामान बड़े ख़राब हो रहे हैं। कल मेरा स्पीकर ख़राब हो गया, मतलब वो जो माइक्रोफोन था। और अब क्या दिक्कत हो रही है हमारे वहाँ कि जो मोटर है घर की हमारी भाई, वो ख़राब हो गई है यार। मैं उसको देखे तो आ गया था, बस लेने ही जा रहा हूँ मैं। एक दो दिन से ना पानी की बड़ी दिक्कत हो रही थी, बट कोई ना, अब सॉर्टेड आउट हो जाएगी। सॉर्टेड आउट नहीं, अब सॉर्ट आउट हो जाएगी। ठीक है, साथ ही साथ लड़के को भी ले आएंगे हम। तो टाइम मैनेजमेंट देख रहे हो मेरा एकदम 88 है कि नहीं है। हम बैक गाइस, साथ ही साथ ऑन द हॉट स्पॉट। आज लंच फिनिश किया? आज लंच में क्या था आपके? हाँ, पूरी और आलू। अच्छा, पूरी और आलू दोनों फिनिश किया? पक्का? और गाइस को बताओ, कल मामा ने आपसे क्या कहा था? टॉफी या कुछ और? मामा बताओ। अभी बता रहा हूँ मैंने इससे कहा था ना कल, मैं जब मार्केट से आया था कि मैं आपके लिए सामान लाया हूँ, लेकिन मैं आपको तब दूंगा जब आप अपना कल यानी आज लंच फिनिश करके आओगे। तो गाइज टास्क अकम्प्लिश कर दिया हमारे लड़के ने। तो अभी होगी इसकी कुछ दावत शावत, एक छोटा सा इसको टोकन ऑफ गिफ्ट। आर यू एक्साइटेड? हाँ चलो जी, घर पहुँचते। और हाँ, साथ ही साथ मोटर भाई हम ला चुके हैं ऑन द हॉट स्पॉट। हाँ, हमारी मोटर खराब हो गई थी, पता है आपको? में पानी भर दिया। हाँ, पानी भर गया था भाई मोटर में। कैसे? पता नहीं कैसे, मुझे समझ में ही नहीं आया। पारस मामा के वहाँ से? नहीं, पारस मामा के वहाँ से तो हमने टेम्पररी जुगाड़ किया था गाइस। चलो हम गाड़ी अंदर ही रख देते हैं वैसे। हाँ, वो देखो हमारे यहाँ, ये देखो, कुछ यहाँ पर हैं, कुछ यहाँ पर हैं किटन। तो गाइस मामा ये लाए थे, मिल गया आपको आपका टोकन ऑफ गिफ्ट। फ्रूटी नहीं लाए थे। हाँ, ये तो अलग था गाइस, ये हमने तो फ्रूटी लानी थी। अरे आज ले आऊंगा, फ्रूटी भी होना। ओके जाओ भैया, दीदी का फोन आ गया, दीदी से बात करो। हाँ, डस्टबिन में फेंकता हूँ बल। चलो बढ़िया है भाई, सीख रहा है, अच्छी चीज़ सीख रहा है। चलो भाई, जो लाए थे मोटर, इसको अब लगाने की बारी है। ये जाएगा भाई कुछ इस तरीके से। अंदर जाओ, पिटाई होगी नहीं तो। गाइस बहुत बढ़िया। चलो भाई, ग्रेट सक्सेस। मतलब मेरे और पापा के जुगलबंदी के साथ ही काम हुआ। आप हटो तो सिवाने, बड़ा पत्थर है यहाँ पर, अब लगे रहेगी आपकी, दूर हटो आप। मामा वहाँ भी बड़ा पत्थर है। हाँ वहाँ भी है। और हाँ गाइस यार, एक दिक्कत जो हमारे साथ आई थी कल की, जो हमारा माइक था भाई, उसकी ना एक्चुअली ख़राब नहीं हुआ है। बिकॉज उसमें होता है कि बोयो के माइक में ना एक सेल लगता है, LR44 उसे कहते हैं, जो उसकी बैटरी सेल मान लो, उसको बटन सेल जो बोल सकते हैं आप एक तरीके से। तो भाई वो मैं लेने जाऊँगा अभी, साथ ही साथ जब जाऊँगा तो फिर मार्केटिंग हो आएंगे। और साथ हाँ, मैं भी लेने जाऊँगा। नहीं आप तो नहीं जाओगे, वहाँ से हम मंदिर भी हो आएंगे। ठीक है, तो वो मैं अभी परचेस करूँगा। साथ ही साथ एक मैंने बहुत खास चीज़ मंगाई है, और वो मेरे माइक से रिलेटेड है। और जो भी भाई अब नॉइज़ आ रही थी ना हल्की फुल्की, छोटा मोटा जो निकल आ रहा था भाई, वो भी अब सॉर्ट आउट हो जाएगा। बिकॉज वो चीज़ बहुत तगड़ी है वो अभी सब बताऊंगा उसके बारे में, क्या प्राइस है उसका, कहाँ से मैंने ऑर्डर किया है, मैं सब बताऊंगा अभी। लेकिन जब वो माइक ठीक हो जाएगा ना, उसके बाद आपको जो वो फ़र्क आएगा वो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। कौन सा माइक ठीक हो जाएगा? मेरा GoPro का माइक, बोया माइक BY-M1।
और कुछ के ऊपर है। ये वाला नहीं, जो एक्स्ट्रा माइक मैं लगाता हूँ मोटो व्लॉगिंग करते वक्त। यार ये इतनी क्रॉस कुछ नहीं करता ना, सर दर्द करता है। खराब हुआ है मामा। हाँ A few minutes later. गाइस, हमारे वहाँ 2 फ्रेंड आए हैं शिवांश के ना। हाँ, और ये फ्रेंड थोड़े शर्माते भी हैं। चलो अपने अपने नाम बताओ मुझे। अतुल। अतुल, पूरा नाम बताओ यार। अतुल नाला। और आपका? डोली कनेरा। और ये अपने छुपा क्यों रहे हैं, बताओ तो ऐसे करके कि हाँ ये। अब बताओ अपना नाम। डोली नाला। अच्छा ओके, कैसा लग रहा है फिर आपको? अच्छा। अच्छा लग रहा है। और तुम्हें पता है गुट्टे को क्या होता है? हैं? मुझे पता है। क्या होता है? मैं कहता हूँ ना, क्या कहता हूँ? नाला ब्लॉग। देखते हो आप? बरसों से आती है। बरसों से आती है। कौन सी वीडियो देखी आपने लास्ट? मैं तो देखती हूँ, मम्मी देखती है। मम्मी देखती हैं? तो मैं चलो इट्स गुड। मम्मी और मैं तो दोनों ही देखते हैं। गाइस ये है हमारा 2 सब्सक्राइबर, और ये भी है लेकिन थोड़ी सी है बस। तो एक दिन इनके साथ हम गेम खेलेंगे, ठीक है? तुम्हारे साथ सारे बच्चा पार्टी आएंगे उस दिन। कब? एक दिन खेलूंगा मैं, बुलाऊंगा तुमको। कब? संडे को तुम्हारी छुट्टी रहेगी। हाँ। उस दिन मैं तुम्हारे संग तो आज ही छुट्टी है, मैं कब के आ जाऊंगा? अरे मैं उस दिन बुलाऊंगा ना तुम्हें, सब उस दिन बच्चे खेलेंगे गेम गाइस। उस दिन होगा जो हमारा संडे को चलता था ना भाई, एक टाइम पे चैलेंज कंपटीशन, वो होगा संडे को, ठीक है? कौन सा? कुछ भी होगा वो तो मैं बताऊंगा। क्यों? अरे हाँ, मैंने देखा। देखा है? ठीक है फिर। गेम चैलेंज में पारस चाचा भी आए थे ना? हाँ सब आए थे, आप भी आओगे, ठीक है? दीदी भी, लबुआ भी। इस बार तुम्हारे इसमें करेंगे ना कंपटीशन बच्चों में, ठीक है? अब गुट्टू को कह दो दोनों। गुट्टू को। चलो गाइस, तो गाइस आई एम बैक। और हाँ भाई, अभी माइक को यार बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, लेकिन इसका भाई उपाय हमने जांच लिया है, तो अभी वो चलते हैं और ठीक करते हैं। गाइस स्पाइडरमैन कैसे हो? कैसे हो स्पाइडरमैन? अरे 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 बस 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 बस। तो चलते हुए सबसे पहले तो ये माइक सही करेंगे, मतलब सामान लेंगे, उसके बाद भाई जाएंगे हम हनुमान जी के दर्शन करने। उनका वो मिल जाएंगे बटन सेल, वो दे दीजिए LR44। LR44 हाँ जी। भाई इसकी वजह से हमारा माइक काम नहीं कर रहा। तो भाई इस तरीके से भाई कुछ खोलना है हमें। ये गया भाई हमारा सेल, और इसका लगाने का ना प्रोसेस बहुत सिंपल है। जो ये रिबन जैसा दिया है, इसे ऐसे करके फंसाएंगे और रे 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 क्लिप देंगे, थोड़ा टेढ़ा हो रखा है हल्का सा। मामला ना मुझे दिखाओ। डिफिकल्ट है ये तो। सेल डालो ये ना बड़ा क्रिटिकल है भाई साहब। डालो, सेल डालो, ये रखा है। उल्टा सीधा देख के डालना। लाओ लाओ, अंदर को लाओ। कौन सी स्क्रीन दबानी है? ये ना इसमें ये मेरी फीड होगा। दबा के सेल डालना है। हाँ आ गया? आया नहीं। हाँ अब गया। चलो भाई अब इसको टाइम है चेक करने का। फाइनली गाइस, हाँ हाँ बिल्कुल बन रही है अंकल। ऑल गुड, गुच्ची गो। भाई अंकल की वजह से हमारा सारा काम हो गया है। गुच्ची गो, बहुत बढ़िया अंकल जी। बात है भाई, अंकल का पूरा सामान देख लो एकदम 88। ये तो बहुत पहले से अंकल आपके पास क्यों बंदूक का सामान? 125 साल पुरानी दुकान है। 125 साल पुरानी। तो उसके लिए लाइसेंस भी चाहिए अंकल जी? घर वाले की 2 फोटो चाहिए। अच्छा, घर वाले की 2 फोटो। अच्छा राशन कार्ड के लिए। वैसे जो चिड़िया मार वो मिल जाएगी अंकल? तोते बहुत आ रहे हैं भाई। और फटाफट सेटअप करते हैं, उसके बाद लेट्स गो। ऑल गुड। अब बताना कि जो हमारी वॉइस है भाई वो कितनी क्लियर आ रही है, बिकॉज एक मैंने हल्की सी सेटिंग और करी थी। ये देख रहे हो, ये भाई ये मैंने मंगाया था, इसे TRS कन्वर्टर कहते हैं, बट ये काम नहीं आ रहा है। तो भाई मुझे लग रहा है कि हमें अब माइक करना पड़ेगा भाई चेंज, बट अभी तो फ़िलहाल काम चल रहा है,
ठीक है, तो जब तक काम चल रहा है काम चलाते हैं, उसके बाद देख लेंगे भाई चेंज करने का क्या सिस्टम रहता है। अभी तो पहले चलते हैं लेकिन हनुमान जी के दर्शन करने। जय हो, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। फाइनली भाई खाना पीना हमारा हो गया है। और हाँ, जो आज का सीन रहा ना कि मैंने जो वो माइक के लिए भाई मैं एक्स्ट्रा एक्सेसरीज लाया था भाई, वो काम नहीं करी यार, पता नहीं क्यों भाई, वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है मीडियम मोड में। और जो भी भाई इशू रहा माइक में आज आप लोगों ने देखा है। और हाँ, बंदूक भाई आपने देखी हैं पसंद आई तो भाई वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अभी थक चुके हैं तो यार अभी ब्लॉग होता है समाप्त। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। सीजन बाय, जय हिंद, गुड टू गो, बाय बाय।